नमस्कार दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि सूर्य से निकलने वाली आवाज़ कैसी है? जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, सूर्य से निकलने वाली आवाज़। आज की इस वीडियो में हम आपको सूर्य की आवाज़ सुनाएंगे। लेकिन सूर्य में होने वाली आवाज़ काफ़ी हैरान कर देने वाली है, क्योंकि एक रिपोर्ट के जरिए नासा ने यह बताया है कि सूर्य में होने वाली आवाज़ हिंदू धर्म के शिव यानी के ओम नाम की आवाज़ से मैच करता है। शायद यह बात सुनकर आप हैरान होंगे, लेकिन आप हैरान ना हो, क्योंकि यह आवाज़ सुनकर आप भी मानने लगेंगे। तो चलिए इस आवाज़ को सुनते हैं। इस आवाज को सुनने के बाद मानो ऐसा लगता है कि भगवान शिव इस सूर्य में रहते हैं। यह आवाज सुनकर मानो एक चमत्कार से कम नहीं है।